हेलो दोस्तों, आज हमारे पास है ब्रांड न्यू नोकिया 6 और आज हम इसका अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं। तो सबसे पहले इसकी स्पेसिफिकेशन के ऊपर ध्यान देते हैं। यहाँ पे आपको मिल रहा है फुल एल्यूमिनियम बॉडी। ये 4G LTE का सपोर्ट है और इसमें है 3 GB की रैम और 32 GB की स्टोरेज के साथ। और यहाँ पे जो कैमरा यूज़ किया गया है वो है 16 मेगापिक्सल का और जो फ्रंट कैमरा है वो है 8 मेगापिक्सल का। यहाँ पे क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 430 प्रोसेसर को काम में लिया गया है और इसमें है 5.5 इंच का डिस्प्ले। इसमें डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट भी मिलेगा। तो चलिए करते हैं इसका अनबॉक्सिंग। बॉक्स से निकलने के बाद ये कुछ इस तरह दिखेगा। तो चलिए इसको बूट करते हैं। और ये देखिए आ गया है नोकिया का लोगो। दोस्तों इसकी लेफ्ट साइड पे हमको मिलता है एक हाइब्रिड सिम स्लॉट और ऊपर की तरफ है हेडफोन जैक। और इसकी राइट साइड पे हमको मिलता है एक लॉक बटन और उसके ऊपर है वॉल्यूम बटन। और इसके नीचे हमको मिल जाता है एक स्पीकर, एक माइक्रोफोन और एक चार्जिंग पॉइंट। और इसके ऊपर है एक फ्रंट कैमरा और ये रहा स्पीकर। और यहाँ पे मिल जाते हैं सेंसर्स। इसके नीचे है 3 बटन। ये है बैक बटन, ये रीसेट टैप बटन और ये एक फिंगरप्रिंट स्कैनर भी है और ये होम बटन का भी काम करता है। और इसमें आपको मिल जाता है एंड्रॉयड नोगट।